वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया होंगे। मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करना। भाई साहब, दिनचर्या आज की यही रहने वाली है कि इसकी सर्विस के बाद वॉशिंग के बाद जो है मेरा काम ख़त्म हो जाएगा। एंड अभी जो है बस पहला जो टास्क है वो कंप्लीट करते हैं। अभी मेरे को अप्रीलिया की भी सर्विस करानी है यार, उसके लिए भी जाना है सर्विस सेंटर। तो लेट्स सी कि कब जाता हूँ। तो ये दोनों गाड़ियों की सर्विस हो जाएगी ना, फिर टेंशन फ्री हो जाऊँगा मैं। ये भी ढीला हो गया इसका, देखो। गज़ब। बस ऑयल पानी चेंज हो जाएगा ना, फिर एकदम ओके हो जाएगी बाइक अपनी इंशाल्लाह। पेट्रोल का पॉइंट एक क्यों दिखा रहा भाई? 2 होने चाहिए कम से कम। अरे एक ही है। मोहे लगा के शायद टेढ़ी लगी थी साइड स्टैंड पे, इस वजह से एक दिखा रहा होगा, लेकिन ये सच में एक ही है पेट्रोल भाई। दोस्तों रैप चेंज कराऊंगा भाई। मैंने 5-6 गाड़ियाँ देख ली ऐसी जो भाइयों ने रैप कराई है, तो अब मेरा मन कर रहा है कि मैं कुछ और कराऊँ। तो आप इस वीडियो में कमेंट करो कि कौन से कलर की रैप कराऊँ इस पर मैं, या फिर वापसी पूरी प्लेन ब्लैक करा लूँ इसको। जैसे कि इसका नाम ब्लैक पैंथर है, तो प्लेन ब्लैक करा लूँ या फिर कोई और कलर कंट्रास्ट। अगर आपको समझ में आ रहा है तो मुझे कमेंट करो। अगर सेम वही कंट्रास्ट, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने बोला कि भाई येलो रेड कर लो, ब्लैक रेड कर लो, और ब्लैक रेड के ना काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, तो हम ब्लैक और रेड कर देंगे। तो कमेंट सेक्शन इज़ ऑल योर्स। फटाफट से कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि भाई आप जो है कौन सा कलर करवाना चाहते हो हमारी बाइक पे, ठीक है? वो कलर हम इस बाइक पे कर देंगे, मतलब वो कलर की रैप। लवली। तो भाई अभी मैं आ रखा हूँ अपनी ब्लैक पैंथर को लेके ना हीरो के ऑथराइज सर्विस सेंटर में। यहाँ पे सीन ये रहने वाला है कि अपनी बाइक की ना होनी थी 6 सर्विस, ठीक है? 15,000 प्लस मेरी बाइक चल चुकी है अभी। लेकिन क्या है कि मैंने ये फील करा पिछले कुछ दिनों में कि बाइक के ना हेड में से कुछ नॉकिंग आ रही है। अब शायद वो पिस्टन की नॉकिंग हो सकती है या फिर हेड के जो रॉकर केम वगैरह होती है उसकी नॉकिंग हो सकती है। तो कुल मिला के आवाज़ आ रही थी जो बहुत वियर्ड सा साउंड कर रहा था कुछ, है ना? मतलब कि लो इन टॉक पे कर रहा था, खासकर जैसे लो आरपीएम पे, ठीक है? तो उसके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ सर्विस कराने के लिए। तो अभी क्या है, नवल भाई जो इस बाइक के टेक्नीशियन है, जो मैं जिनसे कराता हूँ यहाँ पे काम, तो उन्होंने चेक करा। वो बोल रहे हैं कि इसके अंदर हेड खोलना पड़ेगा, उसके बाद जो है पता चलेगा कि गाड़ी के अंदर क्या खराबी है क्या नहीं, ठीक है? तो अभी सीन ये है कि यहाँ पे जो है पार्ट्स अवेलेबिलिटी के लिए पता करवा रहे हैं। तो देखते हैं, अगर पार्ट्स अवेलेबल होंगे तो मैं बाइक को अभी के अभी छोड़ जाऊँगा यहाँ पे, क्योंकि नवल भाई ने बोला टाइम लगने वाला है ज़्यादा, क्योंकि पूरी बाइक जो है डिसअसेंबल करनी पड़ती है, फिर पूरा हेड खोलेगा, उसके बाद जाके जो है काम होगा, तो उसमें टाइम ज़्यादा जाएगा। प्लस अभी जो है टाइम हो रहा है एग्जैक्ट, मैं आपको बता दूँ। अभी टाइम की बात करूँ तो मैं आने में भी काफ़ी लेट हूँ भाई। 3 बज रहे हैं यहाँ पे, ठीक है? तो 3 बजे के हिसाब से लगा लो, उनके हाथ पे काम भी है नवल भाई के हाथ पे ऑलरेडी। तो वो उस बाइक से फ्री होंगे तब मेरी बाइक में लगेंगे। तो उन्होंने बोला कि तुम्हारा यहाँ बैठना सही नहीं है, मतलब कि तुम बहुत देर तक बैठोगे और गाड़ी आज मिलेगी भी नहीं, तो आप गाड़ी छोड़ के चले जाओ और हम जो है इसको कल तक एज सून एज पॉसिबल करके आपको दे देंगे, ठीक है? तो ये चीज़ हो गई। और बाकी फ़िलहाल आपको ब्लैक पैंथर की कंडीशन दिखाया था, वो आप देख लो। और वहाँ पे जहाँ पार्ट्स मिलते हैं, मतलब जो स्टोर रूम होता है, वहाँ पे देखते हैं कि भाई पार्ट्स इसके अभी हैं या नहीं है, क्या कह रहा है बंदा क्या नहीं कह रहा, उसके बाद देखते हैं।
ये जो है सिर्फ और सिर्फ इंजन से नॉकिंग आ रही है। रेस दो, आप रेस दो, धुआं नहीं है, बस खाली जो है ना इंजन से आवाज़ आ रही है, हेड से, मतलब हेड से। जैसे रॉकर वॉकर होते ना, रॉकर हो गई, केम हो गई। भाई जॉब कार्ड बनने के बाद पता चला कि हमारी बाइक के हेड में काम होने वाला है, तो पार्ट्स लगेंगे उसके अंदर, जैसे रॉकर, केम और वॉल्व वगैरह वो सब डलने वाले हैं, और भी जो पार्ट्स हैं वो डलेंगे। लेकिन यहाँ पे स्टोर रूम में जो लड़का है उसने मुझे बोला कि कोई पार्ट अवेलेबल नहीं है, 10 से 15 दिन लग जाएंगे। मैंने बोला भैया कहीं से मंगवा लो, आप अरेंज कर दो। कह रहा कोई वो नहीं है। मतलब उसने इतना रूडली तरीके से जो है रिप्लाई करा, मुझे अच्छा नहीं लगा। फिर मैंने जो यहाँ के जो इस सर्विस सेंटर के जो मैनेजर है, मैंने उनको कॉल करा, और कॉल करने के बाद मैंने उनको बताया कि ऐसे ऐसे मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ और मेरे को दिक्कत आ रही है। तो उन्होंने बोला ठीक है जी, मैं आता हूँ, मैं काम करवाता हूँ। तो फिर मैंने वही है कि मैं यहाँ वेट करता रहा, एंड इसके बाद क्या हुआ ये आपको मैं बताता हूँ आगे। ठीक है, तो दोस्तों अभी क्या हुआ कि मैं वहाँ पे खड़ा हुआ था स्टोर रूम के सामने। तो भाई उस लड़के जो अंदर स्टोर रूम में बंदा था, जो मतलब की तरह से सामान निकाल देता है लोगों को, मतलब कस्टमर इनको जो यहाँ पे टेक्नीशियन है उनको देता है सामान। तो बेसिकली उसने मुझे ये बोला कि अभी जो है वॉल अवेलेबल है और केम अवेलेबल है, लेकिन रॉकर अवेलेबल नहीं है। मैंने बोला अच्छा। तो मैंने बोला भाई कब तक आएगा? तो बंदे ने साफ पता क्या बोला कि कोई पता नहीं है, 1 हफ्ता लग सकता है, ऐसे उन्होंने मुझे बोला। मैंने कहा अच्छा ठीक है। अब मुद्दा ये आता है कि उस बंदे को नहीं पता कि यहाँ पे मेरी बातचीत है थोड़ी बहुत मतलब कि थोड़ी बहुत ही बोलूँगा, क्योंकि जो ओनर है ना, जो ओनर है वो ये लगा लो बहुत अच्छे हैं और उनसे मेरे काफ़ी अच्छे हेल्दी रिलेशन हैं। तो बेसिकली क्या है कि मैं उनके पास नहीं गया था, मैं गया था इस सर्विस सेंटर के जो मैनेजर हैं मेहरा साहब। मैं मेहरा साहब के पास गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे सर दिख गए। सर ने मुझे देखते बोला अरे दानिश यहाँ पे कैसे? तो मैंने उनको बोला सर मेरी बाइक में प्रॉब्लम आ रही है। तो कह रहे क्या प्रॉब्लम आ रही है? मैंने उनसे बोला सर बाइक में दिक्कत आ रही है थोड़ी नॉकिंग की, तो पार्ट्स यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अरे ऐसे कैसे अवेलेबल नहीं है? तो उसको बोल के नाम है कि दिल्ली के अंदर जितने भी सर्विस सेंटर हैं मतलब इनके बाद ना कंप्यूटर में इनके पास एक्सेस होता है कि किसी सर्विस सेंटर में कौन सा माल अवेलेबल है, वो इनको पता चल जाता है। तो उन्होंने मुझे बोला कि उससे जाके बोल कि जिस भी दिल्ली के सर्विस सेंटर में माल अवेलेबल है बता दे, मैं लड़का भेज के अभी मंगवा दूँगा तेरे लिए, और बता। अरे मैंने कहा सर मीन्स अलॉट, आपने मतलब इतना बोला काफ़ी है। तो अभी सीन ये है कि फिर उसके बाद ये हुआ कि हाँ जो उनकी वाइफ है वो उठ के आई मैडम, उन्होंने बोला कि मैं तेरे साथ चलती हूँ बोलने के लिए स्टोर में। तो उन्होंने स्टोर वाले लड़के को सुनाया कि भाई क्या नाम माल, क्या वो माल कौन सा पार्ट अवेलेबल नहीं है, चेक करके बताओ इनको। भाई साहब लड़के का मुंह ना उतर गया पूरा का पूरा, और मतलब वो शक्ल दिखता रह गया कि ये क्या हुआ, मतलब वो हैरान हो गया कि ये बंदा कौन है, इसकी वजह से यहाँ पे मतलब जो ओनर है वो खुद चल के आए मतलब शोरूम में बोलने के लिए कि भाई माल क्यों नहीं है, क्या है सीन। तो अभी क्या है उसकी जो है ना एक तरह झंड हो गई। फिर उसने क्या करा, मेरे को बोला कि भैया अपने टेक्नीशियन को बुलाओ। फिर मैंने दोबारा नवल भाई को बुलाया। मैंने नवल भाई ये चीज़ें देख लो, बता दो क्या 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 सामान चाहिए। तो नवल भाई ने बोला कि भाई मेरे को ये सामान चाहिए। तो अभी सीन यही है कि उस बंदे ने फिर दोबारा उसको जो है ना क्या बोलते हैं वो देखा दाही करी, इधर उधर खगोड़ा, मतलब एक तरह से वो सर्च करा उन्होंने अच्छे से। और वो करने के बाद उन्होंने क्या बोला कि हाँ भैया सारा सामान है अभी यहाँ पे फिलहाल मतलब सामान मुझे मिल गया है, तो आप करवा लो, ऐसे उन्होंने मुझे बोला। बट वही है कि नवल भाई ने मुझे बोला कि बाइक आप छोड़ के चले जाओ, लेकिन ये है कि गाड़ी आपको कल मिलेगी और अभी आप जाओ कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने बोला चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। तो कुल मिला के मैं इतना बता रहा हूँ आपको कि जो छोटे लेवल पे बंदे काम कर रहे होते हैं ना, वो उतने लेवल में ना अपने आप को बड़ा समझते हैं, लेकिन ये सोचते हैं कि यार सामने वाला बंदा भी कुछ थोड़ा बहुत होगा तो उसकी मतलब जब तुम्हें पता है कि पार्ट्स पड़े हैं। ऐसा तो नहीं है कि अगर मैं यहाँ पे लेके आया बाइक को कि अंडर वारंटी कराऊंगा या फिर मैं पे करके दूंगा, मतलब पैसा अमाउंट दूंगा, तो ऐसा भी नहीं है। मैंने पे भी करना है और अंडर वारंटी भी कराना है। जो सिनेरियो होगा वो तो बात की बात है, लेकिन ये है कि तुम्हारे पास माल अवेलेबल है तो तुम मना क्यों कर रहे हो, ये मुझे गलत लगा। लेकिन अच्छी बात ये लगी कि जो यहाँ के ओनर है या मैनेजर है वो काफ़ी सपोर्टिव है। तो आप ना ARC में आओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अंडर वारंटी काम होगा तो अंडर वारंटी होगा, पे करके कराना होगा तो पे करके कराना, बट काम अच्छा हो जाता कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ का जो टेक्नीशियन है हाईली रिकमेंड है, नवल नाम है, नवल के पास आओ काम कराओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल जो है अभी मैं आपसे लेता हूँ अलविदा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट शॉट में, जिसमें हम दिखाएंगे आपको बाइक की पूरी कंडीशन क्या रहने वाली क्या नहीं। फिलहाल जो है इंजन की आवाज़ आ रही है, मेरे बगल में बाइक खड़ी है मेरे पास यहाँ पे, लेकिन अभी वो है रैम्प पे लगी नहीं है, रैम्प पे कल लगेगी। ठीक है, वीडियो बहुत लंबी हो रही है, चलो मिलते हैं आपसे कल, बाय।